दोस्तों अगर आपको सूखी ड्राई खांसी बिना बलगम वाली खांसी होती है और गले में खुजली या जलन होती है और सांस लेने में परेशानी भी होती है और गले में खराश या गुदगुदी लगातार खांसी खासकर रात में हो सकती है और खांसी सोने नहीं देती है और आवाज में भारीपन रहता है और बार बार सूखी खांसी के कारण गला दर्द सीने में दर्द होना शुरू हो जाता है और सूखी खांसी के कई कारण हो सकते हैं जैसे कि सर्दी जुकाम और फ्लू एलर्जी धुआं पोल्यूशन या कोई तेज स्मेल। सूखी खांसी के लिए जो बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है स्पोंजिया 30। इसकी दो दो बूंदे सुबह शाम 1 महीने तक लेने से सूखी खांसी में बहुत बढ़िया आराम मिलता है। थैंक यू दोस्तों।